क्या आपने किसी बाजार से ट्रेन को गुजरते हुए देखा है? यह बाजार सबसे प्रतिष्ठित स्थानीय बाजारों में से एक है। विक्रेता अपने छाते और सामान ठीक उस समय वापस खींच लेते हैं जब ट्रेन बीच में से गुजरने वाली होती है। यह है थाईलैंड के समुद्र सोंगख्राम में स्थित मैक्लोंग रेलवे मार्केट। यहाँ आने का सबसे अच्छा समय सुबह या दोपहर को है, जब बाजार में चहल पहल होती है और यहाँ से ट्रेनें गुजरती हैं। क्या आपने यह बाजार देखा है? मुझे कमेंट करके बताइए और ऐसे वीडियोस के लिए चैनल सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखना।